क्या आप सूखी खांसी से परेशान हो? क्या आप कई महीनों से दवाई लेते हो तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है? तो चलो इसके लिए आपको एक तरीका बताता हूँ जो बिल्कुल साइड इफेक्ट फ्री है। क्या करना है आपको 2 से 3 काली मिर्च लेनी है, करीबन इतनी ही मात्रा में आपको देसी गाय का घी लेना है और उससे डबल मात्रा में आपको शहद लेना है। ये तीनों को मिला के आपको पेस्ट बना लेनी है। इस पेस्ट का आप करीबन दिन में 2 से 3 बार इसका प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपको सूखी खांसी में तुरंत ही फायदा मिलता है। थैंक यू।